देख सकते हैं ये सी पंप के लिए हम लोग बीम अभी मैं रेडी किया हूँ अभी, है ना। तो देख सकते हैं आप, बीम रेडी किया हूँ सी पंप बनाने के लिए। इसका पूरा न्यू बनाना है, फाउंडेशन एंड पूरा ऑल एवरीथिंग नया बनाना है। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। और आप देख सकते हैं आपको सामने ये सब बीम रखा हुआ है। तो इंशाल्लाह ये काम स्टार्ट होने वाला है, अभी प्रोसेस में काम है। अब आपको हम दिखाएंगे कंप्लीट करके इंशाल्लाह। तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।